रूप से कुछ चर्चा नहीं हुई। बताना चाहेंगे तो ओवरऑल ब्रॉडर इश्यू है, आई मीन वी आर काफी सारे मेजर्स लिए गए हैं, बट आज के जो मीटिंग था वो सेंट्रल बैंक हमारा जो बोर्ड मीटिंग था, इट वॉज मेनली फोकस्ड ऑन दी बजट। यस रुचि Sir, good afternoon. I'm Ruchi Bhatia from ET. Now, firstly, how are you looking at the 70,000 crore additional impact that has been announced for PSU banks in the budget? Secondly, additional responsibility has been given to the RBI to look at the NBFC as well as the housing finance space. How equipped is the RBI to deal with the current situation that's developing in these two sectors? This is a provision of 70,000 crores in the budget for bank capitalization is a very positive development. It's very positive development because it not only will enable the banks to maintain the capital they need to comply with the regulatory requirements, but I think it will also give enough capital to the banks to step up their lending and the credit disbursements. So therefore, it is a very positive development, and that so definitely will augur well for the banking sector. And your second question was? On the NBFCs, yes, it's an additional responsibility which the government has given to the Reserve Bank of India after a lot of internal deliberation within government and also with the RBI. The RBI will do its best to live up to the expectations of the additional responsibility which has been given to RBI, and I'm quite confident that RBI will be able to deal with this additional responsibility effectively. Sir. Yeah. Sir. We can conclude now. बस बोल दीजिए, सुनाई दे रहा है, बोल दीजिए। सर मैडम सवाल ये कि एमएसबी का काम अब आरबीआई पूछ रहा है, तो अब एमएसबी क्या करेगी? और सर आपके लिए सवाल, मैडम ने घोषणा की थी कि 1, 2, 5, 10 और 20 के सिक्के पब्लिक चलन में आएंगे, कब से? पब्लिक जो करेंसी कॉइन अब तक आम जनता के बीच भी होंगे। अच्छा अच्छा, वो कॉइन्स का जो मैं आपको एक बात बता दूं, जो कॉइन्स का जो मैन्युफैक्चरिंग है और वो फाइनेंस मिनिस्ट्री का रिस्पॉन्सिबिलिटी है, क्योंकि मिंट्स जो है, गवर्नमेंट मिंट्स आर कंट्रोल्ड बाय दी फाइनेंस मिनिस्ट्री। वो मिंटिंग करने के बाद वो आरबीआई को दे दें, फिर डिस्ट्रीब्यूशन एस्पेक्ट लॉजिस्टिक्स हम डील करते हैं। You asked once. Yes, I think. I'm Nikunj from Bloomberg Quint. So the finance bill suggests that the regulation of HFCs will be done by the RBI. However, supervision of HFCs will still be with NHB. So why is that? And secondly, will the RBI set the prudential limits for foreign currency borrowings of the government? Will it be in line with FPI limit of 6%? That is in government bonds, the outstanding 6% of the outstanding. You see, that is a matter which the announcement has just been made, and we will discuss with the government internally. And with regard to the supervision and regulation, it is just like NABARD. In NABARD, you know, it is just like the cooperative, scheduled cooperative banks, where the regulation is with RBI, but the supervision is with NABARD. So it is on the same lines that it has been done. I think one last question, Deepankar will then. Economic survey pointed out towards invigorating investment and cutting down cost of funds, and even budget in some way also pointed towards that. So it seems that responsibility falls on RBI to cut interest rates. So what is your reaction to that? These things I cannot tell you prematurely before the Monetary Policy Committee meeting. There's a committee which meets and which decides. I think. Sorry, who said this? I thought you said somebody other than the governor. Quite possible. So do you expect that you will be happy with his next action?
What will that be? How will I know? Do you expect like so? No. Actually, so you could also be happy. No. I want to know what that action is before I comment. No? Just we'll conclude. I think the last question she's been wanting to ask for a long time. Meena Mittal from Business Television India. On the issue of FPIs, I wanted to ask, the market turns sour on the fear of taxation. Should we expect CBDC to issue a clarification soon, or will it happen only after discussions on budget happen in Parliament? Markets are sore about taxation? On the issue of FPIs, the fear. Okay. Well, I don't think clarification at the moment is all that required. Let's see as it goes. You think it's required? तो वित्त मंत्री और आरबीआई गवर्नर की ये प्रेस कॉन्फ्रेंस आप देख रहे थे, और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कई अहम मसलों पर एड्रेस किया गया है। मसलन साफ तौर पर कहा है कि सरकारी बॉन्ड से जो विदेशी कर्ज है उसे जुटाने पर फैसला लिया जाएगा, सिस्टम में भरपूर मात्रा में नकदी मौजूद है, ये बात कही गई है। एनबीएफसी जो संकट है, जो क्राइसिस है, उसे लेकर कहा गया है कि उस पर जितना होमवर्क था वो कर लिया गया है और जल्दी ही इसे दूर कर लिया जाएगा। इसके साथ ही जो महंगाई बढ़ी है और उस पर एक बात कही गई है कि पेट्रोल डीजल के दाम जो बढ़े हैं उसका महंगाई पर असर पड़ेगा, लेकिन धीरे धीरे पड़ेगा, तुरंत कोई असर नजर नहीं आ रहा है। सरकार को डिविडेंड देने पर भी आम सहमति बन गई है। सबसे अहम फैसला जो है उसमें जो विदेशी जो बॉन्ड हैं उससे विदेश से कर्ज उठाने पर फैसला हुआ है। इसके साथ ही इस बैठक के खत्म होने के बाद जो नकदी को लेकर बड़ी दिक्कत थी और बैंकों में जिस तरह की नकदी का संकट झेल रहे थे, उसमें साफ तौर पर आरबीआई गवर्नर शक्तिकांता दास ने कह दिया है कि जिन बैंकों में नकदी की समस्या होगी उसे आरबीआई दूर करेगा, सिस्टम में पर्याप्त मात्रा में नकदी मौजूद है। तो अहम बातें इस बैठक से निकल कर आई हैं। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण और आरबीआई गवर्नर शक्तिकांता दास ने इस अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो साफ बातें कही वो हम आपको बता रहे हैं। एनबीएसई की नकदी की जो दिक्कत है उसे दूर कर लिया जाएगा और सरकार को कितना डिविडेंड दिया जाए, मोटे तौर पर इस पर आम सहमति बन चुकी है, इसे साफ तौर पर शक्तिकांता दास ने कहा। इसके साथ ही उन्होंने पेट्रोल डीजल का जिक्र किया। पेट्रोल डीजल में जो इजाफा हुआ है उसका असर महंगाई पर पड़ेगा, लेकिन इस महंगाई पर तुरंत इसका कोई असर नजर नहीं आ रहा है, ये महंगाई धीरे धीरे बढ़ेगी ये कहा गया है। इसके साथ ही जो बैंक्स हैं उनमें जो नकदी की दिक्कत हो रही है उसे सुलझाया जाएगा। आरबीआई लिक्विडिटी पर्याप्त इसमें नकदी की जो भी दिक्कत होगी बाकी बैंकों को, इसे स्पष्ट तौर पर आरबीआई दूर करेगा, ये कह दिया है शक्तिकांता दास ने। सरकारी बॉन्ड से जो विदेशी कर्ज की बात है उस पर फैसला लिया गया है। इसके अलावा एनबीएफसी का संकट लगातार मौजूद है, जो साफ तौर पर शक्तिकांता दास ने बात कही कि सिस्टम में जो नकदी की बात कही जा रही है वो पर्याप्त मात्रा में मौजूद है, और यही नहीं जिन बैंकों में लिक्विडिटी की दिक्कत है, नकदी की समस्या है, उनको आरबीआई दूर करेगा क्योंकि पर्याप्त मात्रा में नकदी मौजूद है। इसके अलावा सरकार को डिविडेंड देने पर आम सहमति बन गई है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण और आरबीआई गवर्नर ने अब से थोड़ी देर पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उनके बीच यह अहम बैठक थी और निगाहें सबकी टिकी हुई थी कि आखिर इस बैठक के बाद क्या कुछ निकलकर सामने आता है। सरकार को डिविडेंड देने पर जो लगातार गतिरोध था उस पर आम सहमति बनती हुई नजर आ रही है। इसके अलावा एनबीएफसी की जो समस्याएं थी, क्राइसिस थी, उसे दूर कर लिया गया है ये कहा गया है। और साफ तौर पर एक जो स्पष्ट तौर पर बात कही गई है कि जो सिस्टम में नकदी पर सवाल उठ रहे थे, ऐसा कुछ नहीं है, सिस्टम में नकदी लगातार मौजूद है। और साथ ही अगर किसी बैंक को दिक्कत होती है, नकदी की समस्या होती है, तो उसे भी दूर कर दिया जाएगा, ये शक्तिकांता दास ने कहा है। जो बॉन्ड हैं, सरकारी बॉन्ड हैं, उनसे विदेशी कर्ज लेने पर भी लगातार विचार चल रहा है, इसके बारे में भी फैसला लिया जाएगा। सरकार को कितना डिविडेंड दिया जाए, मोटे तौर पर इस पर आम सहमति बन गई है। जो बैंक रिकैप से क्रेडिट ग्रोथ की बात है उस पर बात रखी गई है। एनबीएफसी पर सरकार ने अपनी बात रख दी है। शक्तिकांता दास ने साफ तौर पर कह दिया है कि जो संकट एनबीएफसी का था वो दूर कर लिया जाएगा, उस पर लगातार काम चल रहा है। एनबीएफसी की नकदी की समस्या को दूर कर लिया गया है। पेट्रोल डीजल की जो दरें हैं वो बढ़ी हैं, ये स्वीकार किया गया है, और ये भी कहा गया है कि महंगाई बढ़ेगी लेकिन तुरंत इसका कोई असर इस पर नजर नहीं आएगा, क्योंकि सिस्टम जो है वो जो सारी चीजें हैं उनको लक्ष्य देखकर हम बात कर रहे हैं। सरकार के वित्तीय घाटे
का जो लक्ष्य था उससे संतुष्ट हैं, शक्तिकांता दास ने साफ तौर पर कहा है। और ब्रजेश हमारे सहयोगी इस वक्त जुड़ चुके हैं हमारे साथ। तो ब्रजेश, इस पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस को आपने भी सुना होगा, बहुत सारी चीजें हैं, NBFCs को लेकर बात कही गई है, लिक्विडिटी को लेकर बात की गई है, किस तरह से देखते हैं? बिल्कुल, मोटे तौर पर इस जो बजट के बाद हर बार ये परंपरा के तहत ये प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है और RBI का पूरा बोर्ड जो है वो जाता है और वहाँ पे जो वित्त मंत्री होते हैं वो उसको चेयर करते हैं। और इसका पर्पस जो होता ये है कि सरकार ने जो भी बजट में अपना इंटेंट जाहिर किया है और रिजर्व बैंक जो है उस इंटेंट को देखे समझे और ये कोशिश होती है कि दो के दोनों ही सेम पेज पर रहें ताकि जो सरकार का इंटेंट है RBI उसको समझे और उसी हिसाब से सरकार के साथ बातचीत करके पूरा प्लान तैयार किया जाए। अब मोटे तौर पर RBI को अक्सर ये इस बात की चिंता जो है रहती थी कि सरकार वित्तीय घाटे का जो लक्ष्य है वो क्या देती है और उसको कितना अचीव करती है। तो इस बारे में जो अगर RBI गवर्नर शक्तिकांता दास ने कहा कि जो सरकार की ओर से इस बार का लक्ष्य आया है 3.3% का, RBI होपफुल है कि सरकार उसको ऑनर करेगी और वो जो है टारगेट जो है वो उसको एक्सीड नहीं किया जाएगा। दूसरी बात, जो सरकार की ओर से कदम उठाया गया कि सरकारी बैंकों में 70,000 करोड़ की जो पूंजी डालने की बात की गई है उसको लेकर भी एक संतोष जताया गया कि हाँ, इतना बड़ा कैपिटल अगर सरकारी बैंकों में आएगा तो जो सरकार ये कह रही है कि क्रेडिट ग्रोथ को बढ़ाया जाए तो जब बैंकों में पूंजी आ जाएगी बैंक लोन देने की हालत में हो जाएंगे, तो सरकार का जो पर्पज़ है और रिजर्व बैंक का भी जो पर्पज़ है कि क्रेडिट ग्रोथ थोड़ा और बढ़े जो थोड़ा सा सुस्त चल रहा है तो वो भी अचीव कर लिया जाएगा। जो डिविडेंड देने की बात थी तो तकरीबन जो बजट के दिन जो बातें हो रही थी कि करीब 90,000 करोड़ का डिविडेंड जो है रिजर्व बैंक से एक्सपेक्ट कर रही है सरकार, तो जो कि रिजर्व बैंक गवर्नर ने भी संकेत दिया कि जो मोटे तौर पर जो नंबर है उसको लेकर मोटे तौर पर सहमति बन चुकी है। हालांकि जो फाइनल कॉल है वो जो है लिया जाएगा RBI की जब अगली बोर्ड बैठक होगी तब उसमें फैसला लिया जाएगा कि जो बाकी के खर्च हैं और रिजर्व हैं उन सबको अलग करने के बाद जो पैसा बचता है वो फिर सरकार को दिया जाएगा। तकरीबन 90,000 करोड़ का आंकड़ा जो है 90,000 करोड़ रुपये की रकम की बात हो रही कि वहाँ से सरकार को आ सकता है। तो ये मोटे तौर पर ये बातें थी। इसके अलावा जो एक सवाल उठ रहा था कि भाई पेट्रोल और डीजल के जो दाम इतने ज़्यादा स्टीप हाइक हुई है तकरीबन 2.5 रुपये के आसपास, तो उसका क्या असर होगा महंगाई को लेकर के, तो रिजर्व बैंक का मानना यह है कि उसको लेकर तुरंत चिंता की बात नहीं है, इसका जो असर होगा वो धीरे धीरे होगा और फिर धीरे धीरे महंगाई दर के जो आंकड़े हैं वहाँ पर इसका रिफ्लेक्शन आना शुरू होगा। NBFCs को लेकर जो सवाल उठ रहे थे कि नकदी की दिक्कत जो है वहाँ बनी हुई है, रिजर्व बैंक गवर्नर ने फिर से एक बार यही बात दोहराई है कि मोटे तौर पर जो पैमाना एक होता है NDTL के एक सर्टेन परसेंटेज के बराबर नकदी जो सिस्टम में रहनी चाहिए उससे ज़्यादा जो है नकदी सिस्टम में बनी हुई है और ये जो NBFCs की लिक्विडिटी की दिक्कत की बात की जा रही है तो RBI उसको और अगर जरूरत होगी तो सपोर्ट करेगा। बिल्कुल, यही नहीं कुछ बैंक भी थे जिनके बारे में भी मार्केट में इस बात की चर्चा थी कि शायद ये बैंक भी नकदी की तंगी से जूझ रहे हैं, कुछ सेलेक्ट हैं, शायद प्राइवेट बैंक हो सकते हैं। वाकई तो ये लिक्विडिटी वाले मसले को एड्रेस किया गया। इस वक्त FIDC चेयरमैन रमन अग्रवाल साहब भी हमारे साथ जुड़े हैं। रमन जी, बहुत बहुत स्वागत आपका जी बिजनेस में। क्या कहेंगे, NBFCs को लेकर कहा गया है कि संकट करीब करीब दूर कर लिया गया है, नकदी की जो दिक्कत है इस पर क्या टेक है आपका? देखिए, एक दो तीन बातें मैं जरूर कहूंगा कि जो बजट में फाइनेंस मिनिस्टर ने कहा और उसके बाद उसी दिन इमीडिएटली RBI ने भी एक्शन किया वो एक बहुत ही वेलकम मूव था, क्योंकि सबसे बड़ी बात ये रही कि एक क्लियर मैसेज आया फाइनेंस मिनिस्टर से NBFCs के रोल के बारे में और फाइनेंस मिनिस्टर ने कहा कि बैंक जो है NBFCs को थोड़ा देने में दिक्कत हो रही है, इसलिए उन्होंने एक वो मेजर क्रिएट किया कि जिसमें गवर्नमेंट ऑफ इंडिया गारंटी करेगा NBFCs के पूल ऑफ एसेट्स को। तो एक ये बहुत बड़ा एक सिग्नल था मुझे लगा, जिसको देखकर RBI ने भी इमीडिएटली कुछ ही घंटों बाद अनाउंस कर दिया कि बैंक्स को जो फॉल CR में लीवे देके 1% का और 1,34,000 करोड़ का विंडो क्रिएट कर दिया फॉर इंक्रीमेंटल फंडिंग फॉर NBFCs एंड हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज। तो ये दो मूव जो थे एक ही दिन में आने हैं RBI और मिनिस्ट्री दोनों एंड से, एक मैसेज बहुत गया। अगर हम ये कहें कि एकदम से सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी ऐसा नहीं है, लेकिन कम से कम एक सिग्नल बहुत अच्छा आया, मैसेज बहुत अच्छा आया। जी रमन जी, हमारे ब्रजेश मिश्रा सहयोगी भी आपसे कुछ सवाल करना चाहते हैं। ब्रजेश, पूछें सवाल। जी
रवन जी, ये तो जो नंबर है वो काफी सिग्निफिकेंट नंबर है, आप कितने होपफुल हैं क्या कि इसको वाकई में ऑन ग्राउंड सिचुएशन क्या है? देखिए, ऑन ग्राउंड जो सिचुएशन थी, जो हम शुरू से कहते रहे हैं कि आरबीआई ने जितनी भी लिक्विडिटी पहले क्रिएट की थी वो पैसा बैंकों तक जा रहा था, आगे बैंक एनबीएफसी को पैसा देने में मतलब उनका स्टैंड नजरिया बदल गया था, उसमें बहुत दिक्कत हो रही थी कि कई कंपनीज की यूटिलाइज अनयूटिलाइज क्रेडिट लाइंस बैंक्स विड्रॉ करने की बात कर रहे थे या काफी कॉस्ट बढ़ा दिया था, इंटरेस्ट रेट बढ़ गए थे। तो ये जो एक जो स्टेप हुआ इससे कम से कम सिग्नल जरूर आया मिनिस्ट्री से भी और आरबीआई से भी, तो अब लगता है कि सिचुएशन में बदलाव आना चाहिए आगे चलकर। थोड़ा वक्त लगेगा अभी, लेकिन धीरे धीरे करके मुझे लगता है सिचुएशन में काफी सुधार आएगा। बहुत बहुत शुक्रिया करेंगे रमन जी आपका, इसके साथ ही ब्रजेश आपका भी शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद इस अहम मसले पर चर्चा करने के लिए। तमाम जो बातें हैं वो स्पष्ट तौर पर हमने आपके सामने रखी, क्या कुछ कहा गया इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में, एक्सपर्ट्स क्या सोचते हैं।